आज हर्बल सूप की सामग्री देख लें। ये है हमारे वासा अड़ूसा के पत्ते, और ये इसको आजकल ये है हमारी अजवान, और ये है हमारी तुलसी के पत्ते। इन सबको हम इस टोमेटो हाफ के-जी हमने टोमेटो लिए हैं, इसके अंदर हमने इसको डाल दिए। ये हमारी सर्दी खांसी कफ जुकाम जो भी सर्दी की तकलीफ़ें हैं उनको तो दूर करता ही है, साथ ही डायबिटीज थायराइड सब में हेल्पफुल है। बहुत ही अच्छा ये काढ़ा रहता है, बहुत ही अच्छा ये सूप बनेगा। टोमेटो सूप हम पीते ही हैं। साथ में ये हमने इसमें डाली है दोनों नमक काले सफ़ेद, और साथ में ये है आपका जीरा, और ये है आपकी दालचीनी, ये हमने इसमें डाली है। और साथ में आप इसमें थोड़ी सी काली मिर्ची और सौंठ, और साथ में ये हमने 2 टीस्पून शक्कर डाली है। शक्कर अगर आपकी इच्छा नहीं है तो आप मत डालें, आपकी इच्छा है तो आप शक्कर डाल लें। ये सारी हर्बल्स को इसमें डाल के मैं इसमें पका रही हूँ, और पकाने के बाद छान के आप चाहो तो इसमें 1 चम्मच कॉर्नफ्लोर पानी में घोल के डाल सकते हो, लेकिन कॉर्नफ्लोर ना डालें तो ज़्यादा बेटर है हमारी हेल्थ के लिए। तो हेल्दी अगर सूप बनाना है तो इसमें कोई भी कॉर्नफ्लोर ना डालें। कॉर्नफ्लोर केवल थिक करने के लिए होता है सूप को। हम घर में ही पी रहे हैं, हमें क्या दिखाना किसी को। तो हमारी हेल्थ के लिए बेस्ट है कि हम इसमें कॉर्नफ्लोर ना मिलाएं। और अगर आप चाहते हो कि मेरा सूप अच्छा दिखे तो आप इसमें आधा चम्मच कॉर्नफ्लोर पानी में मिला के डाल दें और उसको पका लें। देखिए अब हम इसे छानते हैं।